कच्चे हैं जल बारिश आंदी है बहु फिक्के तो सोचा पाए वने दो बच्चे फर्ज हैं ना कचे है ना कुछ है बहु दुखी है बहु तकलीफा चाहे तो पिया कोल खाए बहु मजबूर रहे वने करण तो नीचे रह संगे न थी है साल जो कुछ थी संगे सन तमन कर वास्ते सारी मदद करो बहु दादे वस घर दा अपना सिस्टम किती रखूं ध्यान जो गए हैं कुल बई तक नहीं फरती संगदी असा अपनी रोजी तंग है मकान है तंग है फर्क टालने साकू कशे नहीं सारे खाने मकान आने साकू बहु फिक्के रावने सोचा रावने छत्ता गाल गए कंधा गाल गए साकू गुंजाइश नहीं थी असा अपनी रोजी बहु औखे है खावन पीवन काई मकान काई नहीं तकलीफ राय वेंदी है बच्चे मेरे दू जवान है उन्होंने कोई इमदाद करो।